हो कितना जल्दी सुबह हो गया रे। अरे ये मुर्गा को भी भूख लग गया रे। कुछ ताला पानी दे के भेज दो। ये गाय भी कितना देर से चिल्ला रहा है। लो खा लो। लो तुम भी खा लो। ए बीबी बच्चों के उठाओ। बच्चे नक्श वेल के is a looter. पापा आज तो होली है, हमको होली खेलने कलर चाहिए पापा। रुक मैं अंदर जाके लेके आता हूँ। ये लो बच्चे लो खेलो होली। नहीं नहीं हमको इतने से नहीं पुगेगा, हमको बहुत चाहिए, हम आपसे नाराज हैं। रुको रुको मत जाओ, हम तुम लोग के लिए बहुत बड़ा तालाब बनाएंगे, वो भी एक नहीं 5-5 तालाब बनाएंगे। अरे बच्चे लोग तो गया, अब मैं ठेकेदार साहब को कॉल करता हूँ। हेलो ठेकेदार साहब, मेरे बच्चे के लिए होली खेलने के लिए बड़ा और सुंदर तालाब बना है, जल्दी सामान लेकर आओ। हाँ मैं भेज दूंगा, आप चिंता मत करिए। हे हल तुम लोग जल्दी सामान लेके जाओ। ओके ओके।
Wow!
वाह, ये तो बहुत बढ़िया है। इतना से तो मेरे बच्चों को बहुत खेलने के लिए पुगेगा। थैंक यू पापा। आप बहुत महान हो